Good morning, students, and welcome to the sixth lesson. Today we are going to talk about electric field strength due to a point charge. We will talk about the superposition principle applied to electric fields, and we will understand a very beautiful concept called as an electric dipole. तो आइए स्टार्ट करते हैं. हमारे पास सबसे पहला टॉपिक इलेक्ट्रिक फील्ड ड्यू टू अ पॉइंट चार्ज. सो स्टूडेंट्स, लेट अस लुक एट अ पॉइंट चार्ज क्यू, पॉजिटिव पॉइंट चार्ज क्यू लोकेटेड एट ओ. पिछली क्लास में हमने पढ़ा है आपके साथ दैट द इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्स are directed radially outwards due to a positive Q charge. Today our aim is to find out what is the electric field strength E vector at some point P, which is at a distance small r from this point charge Q jo O pe pada hai. Isko karne ke liye let us imagine एक unit positive test charge Q naught is lying at point P. अब क्योंकि ये positive charge है और ये source charge भी हमारा positive है, तो therefore they will repel each other. और ये जो force of repulsion है, Coulomb's force of repulsion, वो इस blue vector के along होगा, directed radially outwards. और इसका डायरेक्शन विल बी आर कैरेट वेक्टर इन द डायरेक्शन ऑफ कूलम्स फोर्स, राइट? तो डायग्राम कॉन्सेप्ट हमको समझ आना चाहिए. तो आइए लेट अस फर्स्ट सी कूलम्स लॉ इन पोजीशन वेक्टर फॉर्म, नॉट इन पोजीशन वेक्टर, इन यूनिट वेक्टर फॉर्म क्या होता है. ये हमने किया हुआ है आपके साथ कूलम्स फोर्स का फॉर्मूला बिटवीन दीज चार्जेस क्यू एंड क्यू नॉट will be 1 by 4 pi epsilon naught q into q naught by r square into r caret. R caret direction batata hai, tabhi humne f ke upar vector ka nishan lagaya hai. That's equation number 1. Now kal humne previous class mein padha tha that the electric field intensity, the strength of the electric field is defined, is given by the formula f by q naught. That is, electric field is the force experienced by a unit positive test charge Q naught. Let us substitute equation number 1 in equation number 2 and we get ye Q naught ek Q naught ke saath cancel ho jayega. Hamare paas bachega electric field intensity is 1 upon 4 pi epsilon naught Q upon R square into R caret. Where epsilon naught तो वही है absolute permittivity of free space, जिसकी value होती है 8.85 into 10 to the power of minus 12 coulomb square per newton per meter square. And ये 1 by 4 pi epsilon naught is a standard constant of electrostatics, which is 9 into 10 to the power of 9. So overall हमने जो है एक formula सीख लिया electric field का. और इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी का फॉर्मूला में और कूलम्स फोर्स के फॉर्मूला में देखो कंपेयर करो क्या डिफरेंस है. इसमें सिर्फ सोर्स चार्ज क्यू होता है, टेस्ट चार्ज क्यू नॉट नहीं होता है. क्यों? बिकॉज हमने तो डिवाइड कर दिया ना क्यू नॉट से, क्यू नॉट कैंसिल हो गया. सो द सोर्स चार्ज क्यू अपॉन द स्क्वायर ऑफ द डिस्टेंस, दैट इज हाउ यू आर एबल टू कैलकुलेट द इलेक्ट्रिक फील्ड ड्यू टू अ पॉइंट चार्ज, राइट स्टूडेंट्स? अब the next thing that we're going to talk of is the superposition principle of electric fields. Superposition principle hum wahan use karte hain jahan par hamare paas ek se zyada charges hote hain, right? Maan lijiye space mein kahin par q1 charge yahan pada hai plus q2 yahan pada hai, there is a charge minus q3 yahan pada hai, q4 hai, ऐसे क्यू एन चार्ज पड़े, कई एन चार्जेस हैं.
और हम जानना चाहते हैं व्हाट इज द रिजल्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड एट दिस पॉइंट हियर। इस पॉइंट पर व्हाट इज गोइंग टू बी द इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी एट दिस पॉइंट ड्यू टू वेरियस चार्जेस। अब इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन और कूलम्स फोर्स की डायरेक्शन तो सेम होती है, तो ये प्लस Q1 चार्ज इस प्लस Q0 को इस तरफ रिपेल करता है, इसलिए इसकी इलेक्ट्रिक फील्ड इस तरफ है E1 वेक्टर। सिमिलरली ये प्लस Q2 चार्ज, इसकी वजह से E2 वेक्टर विल बी हियर। अब ये माइनस Q3 है और माइनस चार्ज में क्या होता है, सोर्स चार्ज नेगेटिव हो तो इलेक्ट्रिक लाइंस आर डायरेक्टेड टुवर्ड्स दैट चार्ज, इसलिए रेड वेक्टर जो है इज टुवर्ड्स माइनस Q3। और ये कुछ nth चार्ज है कुछ Qn, इसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड इज गोइंग टू बी इन दिस डायरेक्शन। अब पिछले टॉपिक में तो सिर्फ एक चार्ज था, अब तो कई सारे चार्जेस आ गए इसके अगल बगल, तो हाउ डू यू फाइंड आउट द रिजल्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड। इलेक्ट्रिक फील्ड इज अ वेक्टर क्वांटिटी, देयरफॉर वेक्टर क्वांटिटीज को जब भी हम ऐड करते हैं तो रूल्स ऑफ वेक्टर एडिशन लगते हैं, इसी को बोलते हैं हम सुपरपोजिशन प्रिंसिपल, व्हिच सेज दैट द रिजल्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड एट सम पॉइंट P इज अ वेक्टर सम ऑफ द इंडिविजुअल इलेक्ट्रिक फील्ड्स। इंडिविजुअल इलेक्ट्रिक फील्ड्स का वेक्टर सम करेंगे तो वी गेट द रिजल्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड, दिस इज व्हाट इज कॉल्ड एज द सुपरपोजिशन प्रिंसिपल ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड्स। ऐसा ही सुपरपोजिशन प्रिंसिपल हमने आपके साथ कूलम्स फोर्स के लिए किया है, तो एग्जैक्टली सेम है। तो आए थोड़ी सी एक दो एप्लीकेशंस देखते हैं इसकी और फिर हम आगे चलते हैं। तो मान लीजिए हमारे पास जो है यहाँ पर माइनस क्यू माइनस क्यू माइनस एक इक्विलेटरल ट्रायंगल के कॉर्नर्स पर चार्जेस होते हैं, और एक यहाँ पर जो सर्कम सेंटर है यहाँ पर वी हैव अ चार्ज टेस्ट चार्ज क्यू नॉट। अब ये इक्विडिस्टेंट है सब चार्जेस से, तो जितना फोर्स इधर लग रहा है उतना ही फोर्स इधर लग रहा है उतना ही फोर्स इधर लग रहा है, ये सारी फोर्सेस एक दूसरे को बैलेंस करेंगी एंड नेट रिजल्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड एट दिस पॉइंट इज गोइंग टू बी इक्वल टू जीरो। स्क्वायर होता इसके भी सिमेट्रिक सेंटर पे द रिजल्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड वुड हैव बीन इक्वल टू जीरो। तो सिमेट्रिक चार्जेस में चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो जीरो हो जाती है, राइट right? चाहे वो एक हेक्सागन हो एक सर्कल हो, रिजल्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड एट द सेंटर इज गोइंग टू बी इक्वल टू जीरो। दी ऑलराइट नाउ लेट अस गो टू अनदर टॉपिक एंड दैट इज इलेक्ट्रिक डाइपोल। डाइपोल का मतलब डाई मीन्स टू दो पोल्स, पर दो पोल कैसे होने चाहिए, इक्वल इन मैग्नीट्यूड बट ऑपोजिट इन साइन, एक नेगेटिव चार्ज एक प्लस क्यू चार्ज, एक माइनस क्यू चार्ज ये रेड वाला एक प्लस क्यू चार्ज ये ब्लू वाला, और इनके बीच में कुछ डिस्टेंस है से टू ए ट्वाइस ऑफ ए, एक हमने सेंटर माना है ओ तो इसका इधर भी ए इधर भी ए, सो एक ऐसा अरेंजमेंट जिसमें इक्वल एंड ऑपोजिट चार्जेस होते हैं सेपरेटेड बाय अ स्मॉल डिस्टेंस बिटवीन देम, दैट इज व्हाट इज कॉल्ड एन इलेक्ट्रिक डाइपोल। केमिस्ट्री भरी हुई है इलेक्ट्रिक डाइपोल्स के साथ, चाहे हम वाटर बोलें वाटर इज डाइपोलर HCl डाइपोलर, तो इस तरह से कई सारे डाइपोल्स हैं केमिस्ट्री में। और एक प्रैक्टिकल एग्जाम्पल देखें, मान लो HCl है, HCl में क्या होगा, एक H पॉजिटिव आयन होगा एक क्लोरीन नेगेटिव आयन होगा और बीच में उनके कुछ लेंथ होगी विच इज केमिस्ट्री में हम उसको बोलते हैं बॉन्ड लेंथ। तो ये HCl मॉलिक्यूल इज अ पोलर मॉलिक्यूल, इसमें बोलते हैं ना पोलर मॉलिक्यूल्स नॉन पोलर मॉलिक्यूल्स, वो मॉलिक्यूल्स जो इलेक्ट्रिक डायपोल होता है जिनका वो पोलर होते हैं और जिनका इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट नहीं होता है वो नॉन पोलर होते हैं, राइट। फॉर एग्जाम्पल वाटर HCl इज अ पोलर मॉलिक्यूल, कार्बन टेट्राक्लोराइड CCl4 कार्बन कंपाउंड्स नॉन पोलर मॉलिक्यूल्स। एनीवेज
ये इस तरह का अरेंजमेंट आप इमेजिन करें, एक माइनस चार्ज एक प्लस क्यू चार्ज सेपरेटेड बाय अ स्मॉल डिस्टेंस। अब हमको पता चल गया कि इलेक्ट्रिक डायपोल क्या है, दो पोल्स का कॉम्बिनेशन, इसको इलेक्ट्रिक डायपोल बोलते हैं। तो अब हम जानना चाहेंगे इस इलेक्ट्रिक डायपोल की कुछ प्रॉपर्टीज, और हम एक प्रॉपर्टी के बारे में बात करते हैं कॉल्ड एज इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट स्मॉल पी वेक्टर, इसको स्ट्रेंथ ऑफ इलेक्ट्रिक डायपोल भी बोल सकते हैं। इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट पी वेक्टर का एक्सप्रेशन होता है, फॉर्मूला होता है, पी वेक्टर इज फॉर्म्ड बाय द प्रोडक्ट ऑफ, एक ऐसी फिजिकल क्वांटिटी जो बनती है बाय मल्टीप्लाइंग द चार्ज ऑफ द डायपोल, एनी वन चार्ज। टोटल चार्ज तो डायपोल का जीरो है, क्योंकि जिसमें माइनस क्यू है उतना ही प्लस क्यू है, तो नेट चार्ज तो जीरो है, लेकिन एनी वन चार्ज, कोई एक चार्ज का मैग्नीट्यूड, दैट मीन्स क्यू इन टू द डिस्टेंस बिटवीन द सेंटर्स ऑफ द टू चार्जेस। सो क्यू इन टू टू ए, दिस फिजिकल क्वांटिटी इज वॉट इज कॉल्ड एज इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट। चार्ज की यूनिट्स देखते हैं, चार्ज की यूनिट्स तो कूलम होती हैं, डिस्टेंस टू ए की यूनिट्स मीटर होती हैं, तो इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट जो है उसकी SI यूनिट्स होती हैं कूलम मीटर। आइए डायमेंशंस देखते हैं, चार्ज की डायमेंशंस Q को हम लिख सकते हैं I इंटू टी, करेंट इंटू टाइम, डिस्टेंस इज लेंथ, सो देयरफॉर इसकी डायमेंशनल फॉर्मूला हो जाएगा ए वन टी वन एल वन, और ऑल्ट ए वन एल वन टी वन, कंप्यूटर में होती है ना ऑल्ट की, ऑल्टरनेट ऑल्ट ए वन एल वन टी वन, जस्ट अ वे टू रिमेंबर। सो इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट की डायमेंशन हमने देखी आपके साथ, वी हैव लुक दैट द एक्सप्रेशन फॉर द इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट, एंड हमने देखा वॉट इज एन इलेक्ट्रिक डायपोल। नाउ डायरेक्शन, यस डायरेक्शन इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट की इज टेकन फ्रॉम माइनस क्यू चार्ज टू प्लस क्यू चार्ज। तो ये जो डायरेक्शन है फ्रॉम माइनस क्यू टू प्लस क्यू होती है इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट की। एक और बात, ये जो लाइन है विच पासिस थ्रू द टू पोल्स इज कॉल्ड एज द एक्सियल लाइन, और एक और लाइन होती है विच इज अ परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ऑफ द इलेक्ट्रिक डायपोल, दिस लाइन हियर, दिस लाइन इज कॉल्ड एज द इक्विटोरियल लाइन। तो आगे चल के हमारे सिलेबस में हम कई सारी चीजें करेंगे ऑन द एक्सियल लाइन, ऑन द इक्विटोरियल लाइन। सो इक्विटोरियल लाइन इज अ परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ऑफ द डायपोल। लेट अस लुक एट द शेप ऑफ द इलेक्ट्रिक फील्ड ड्यू टू अ डायपोल, क्योंकि डायपोल कंसिस्ट ऑफ अ माइनस क्यू एंड अ प्लस क्यू चार्ज, इलेक्ट्रिक लाइंस प्लस से जाती हैं आगे और एंटर करती हैं माइनस क्यू चार्ज में। सो ये शेप है ऑफ द इलेक्ट्रिक फील्ड ड्यू टू अ डायपोल। आप देख सकते हैं दैट ये एक्सियल लाइन के ऊपर इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन, यहां पर देखें जस्ट टुवर्ड्स द राइट, इवन इफ मैं माइनस क्यू की तरफ जाऊंगा एक्सियल लाइन पे, इट इज स्टिल टुवर्ड्स द राइट। सो इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन ये है, राइट की तरफ है, दैट मीन्स इसकी डायरेक्शन वही है जो इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट की है पी वेक्टर की, उसकी डायरेक्शन भी माइनस क्यू से प्लस क्यू की तरफ है। अगर हम इक्वेटोरियल लाइन पर देखें, हमने पढ़ा था पिछली क्लास में, अ टेंजेंट ड्रॉन टू द इलेक्ट्रिक लाइन गिव्स अस द डायरेक्शन ऑफ द इलेक्ट्रिक फील्ड एट दैट पॉइंट। तो इस पॉइंट पर इक्वेटोरियल लाइन पे मैं देखूं टेंजेंट बनाता हूं तो वो तो इधर आ रहा है, और आप कंपेयर करें पी वेक्टर हमारा राइट की तरफ है, ई इक्वेटोरियल वेक्टर लेफ्ट की तरफ है, देयरफॉर इन दोनों की डायरेक्शन एक दूसरे के ऑपोजिट है। यहां पर थोड़ा सा और आपको एक्स्ट्रा नॉलेज में बताना चाहूंगा कि केमिस्ट्री में हम इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट जो है उसको मेजर करते हैं इन द यूनिट्स कॉल्ड डी बाय, कैपिटल डी लिखते हैं डी बाय, और वन डी बाय होता कितना है, वन डी बाय इज 3.3 इंटू 10 रेज द पावर ऑफ माइनस 30 कूलम मीटर। सो
कुलामीटर तो SI यूनिट है और डी बाय केमिस्ट्री की यूनिट है। तो आप देखेंगे ज़्यादातर कहा जाता है इस फला मॉलिक्यूल की जो इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट है वो 4.2 डी बाय है। 4.2 डी बाय मीन्स एक डी बाय तो पता चल गया, इसको 4.2 से मल्टीप्लाई कर दो, राइट बेटा? ओके, तो आइए हम एक न्यूमेरिकल देखते हैं। न्यूमेरिकल के वर्ड्स जो हैं वो ये हैं, अ डाइपोल इज कंसिस्टिंग ऑफ चार्जेस प्लस एंड माइनस 20 नैनो कूलम एंड आर सेपरेटेड बाय अ डिस्टेंस ऑफ 0.5 मिलीमीटर, व्हाट इज इट्स इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट? ऑलराइट, तो व्हाट इज गिवन टू अस, क्यू गिवन लिखते हैं, क्यू इज इक्वल टू 20 नैनो कूलम, नैनो कूलम को कूलम में कन्वर्ट करना पड़ेगा, सो दैट इज 20 × 10⁻⁹ कूलम, और यू कैन राइट 2 × 10⁻⁸ कूलम। द डिस्टेंस गिवन है, 2a पूरा का पूरा डिस्टेंस है, वो गिवन है एज 0.5 मिलीमीटर, लेट अस कन्वर्ट इन टू मीटर्स, सो 0.5 × 10⁻³ मीटर्स, और यू कैन राइट 5 × 10⁻⁴ मीटर्स। तो हमको q भी मिल गया, हमको 2a भी मिल गया। आइए फॉर्मूला में डालते हैं, p इज इक्वल टू q × 2a, q हमने निकाल लिया 2 × 10⁻⁸, 2a इज 5 × 10⁻⁴, सो वी गेट 10 × 10⁻¹² और 10⁻¹ⁱ कूलम मीटर। दिस इज द मैग्नीट्यूड ऑफ द इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट एंड इट्स डायरेक्शन इज फ्रॉम माइनस क्यू टू प्लस क्यू चार्ज, राइट? ओके, सो लेट्स मूव अहेड टू द नेक्स्ट थिंग एंड एन इम्पॉर्टेंट थिंग विच इज अ इम्पॉर्टेंट टॉपिक, इलेक्ट्रिक फील्ड ऑन द एक्सियल लाइन ऑफ अ डाइपोल। हाउ मच इलेक्ट्रिक फील्ड इज देयर? नाउ लेट अस यू नो जस्ट फोकस ऑन द डायग्राम एट द मोमेंट। सो वी हैव अ डायग्राम व्हिच लुक्स लाइक दिस। यहाँ पर हमारे पास दो चार्जेस हैं, एक रेड वाला माइनस क्यू ए पर पड़ा है एंड ब्लू वाला प्लस क्यू बी पर पड़ा है। ओ उन दोनों के बीच का सेंटर है, ये डिस्टेंस भी ए है, ये डिस्टेंस भी ए है, और इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट पी वेक्टर की डायरेक्शन होगी फ्रॉम माइनस क्यू टू प्लस क्यू चार्ज। ये जो डॉटेड ब्लैक लाइन है इसको एक्सियल लाइन बोलते हैं, हमने बताया आपको। इस एक्सियल लाइन पर एक पॉइंट है कोई पी विच इज एट अ डिस्टेंस एक्स फ्रॉम द सेंटर ओ ऑफ द इलेक्ट्रिक डायपोल। वी वॉन्ट टू नो what is the resultant electric field at point P due to this dipole. So let us imagine a unit positive test charge Q naught is placed at point P. अब ये दोनों charges minus Q और plus Q अपनी अपनी वजह से एक electric field पैदा करेंगे at P. So minus Q charge, ये जो orange charge है उसकी एक ऑरेंज इलेक्ट्रिक फील्ड है ई ए वैक्टर। उसकी डायरेक्शन क्या है? इट इज डायरेक्टेड बिकॉज ये ऑरेंज चार्ज माइनस क्यू चार्ज जो है दैट इज अ नेगेटिव चार्ज, देयरफॉर इलेक्ट्रिक लाइंस आर डायरेक्टेड टुवर्ड्स द नेगेटिव चार्ज। एंड ये जो ब्लू चार्ज है प्लस क्यू, इसकी इलेक्ट्रिक फील्ड विल बी द ब्लू इलेक्ट्रिक फील्ड ई बी वैक्टर। आप देखेंगे डायग्राम में मैंने ई बी वैक्टर को बड़ा बनाया है एज कंपेयर टू माय रेड और ऑरेंज वेक्टर ई ए वेक्टर। क्यों ऐसा होगा सोचो, इलेक्ट्रिक फील्ड इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द स्क्वायर ऑफ द डिस्टेंस। आप देख सकते हैं कि जो ब्लू चार्ज है वो पॉइंट पी के पास है एज कंपेयर टू द रेड चार्ज, तो बी की वजह से जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगी वो बड़ी होगी एज कंपेयर टू द चार्ज एट ए। अब हमारे पास अगर दो वेक्टर्स हैं, एक ब्लू वाला बिग वेक्टर, एक रेड वाला स्मॉल वेक्टर, तो रिजल्टेंट क्या होगा? सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा, बिग वेक्टर माइनस स्मॉल वेक्टर। तो ये जो ग्रीन वेक्टर है
that will be the electric field resultant on the axial line. अब ये तो हुई थोड़ी कॉलेज चर्चित बातें. Let us now move ahead and derive the expression for the electric field on the axial line of a dipole. To start with, हम बोलते हैं और वो नोट्स में मैं आपको भेज रहा हूँ लिखना कैसे है, तो आओ समझते हैं हम. Let us consider an electric dipole P vector, which is given as any one charge Q into 2A, the distance. Let's call that equation number A. तो हमने electric dipole moment को define किया. अब देखिए, the electric field जो होती है उसका expression क्या होता है. इलेक्ट्रिक फील्ड का एक्सप्रेशन होता है, व्हाट इज इलेक्ट्रिक फील्ड एट पॉइंट पी ड्यू टू चार्ज एट बी, दैट बी 1 बाय 4 पाई एप्सिलॉन नॉट क्यू अपॉन बीपी का स्क्वायर, स्क्वायर ऑफ द डिस्टेंस. व्हाट इज बीपी, यहां से ओ से लेकर पी इज एक्स, सो बीपी हो जाएगा एक्स माइनस ए का स्क्वायर. बीपी का स्क्वायर विल बी एक्स माइनस ए का स्क्वायर. तो इक्वेशन नंबर 1, इसकी डायरेक्शन इज रेडियली आउटवर्ड्स. Now, the electric field at point P due to charge minus Q at A, वो हो जाएगा 1 by 4 pi epsilon. Charge कौन है? Minus Q. Distance क्या है? AP का square आ जाएगा. तो AP कितना है? Small a plus x. So that will become 1 by 4 pi epsilon naught minus Q upon x plus a का square. And इसकी direction is radially inwards. Right? Now, according to the superposition principle, the resultant electric field at point P is a vector sum of the individual electric fields. So, EB vector plus EA vector. That's equation number 3. Let me substitute equation number 1 and 2 in 3. Let's see what are we going to get. So, if I substitute, 1 by 4 pi epsilon naught common hai, nikal leta hun. Q bhi common hai, nikal leta hun. तो पहली टर्म आती है मेरे पास 1 अपॉन x माइनस a का स्क्वायर माइनस 1 अपॉन x प्लस a का स्क्वायर. सो लेट अस सॉल्व दिस आउट नाउ. वी फाइंड दैट लेट्स टेक एन LCM. सो आई हैव x plus a square को common ले लिया denominator में into x minus a का square, और LCM लिया है हमने, तो यहाँ पर आ जाएगा x plus a का square minus x minus a का square, right? Now ऊपर का term को देखो, this is like a square minus b square, and we know a square minus b square is a plus b into a minus b, so this will become x plus a plus x minus a into x plus a and minus of b, that is x minus a. So yahan par first term mein a cancel ho jata hai, second term mein xx cancel ho jate hain, and you are left with 2x into 2a upon, yahan par fir se humne use kiya x plus a into x minus a, kya ho jayega x square minus a square ka whole square, right? Now what is q into 2a? Q into 2a is P. So, sorry, I can write 1 by 4 pi epsilon naught. We have 2x into P upon x square minus a square ka whole square. Thus, the electric field on the axial line is 1 by 4 pi epsilon naught P into 2x upon x square minus a square ka whole square. Let's call this equation number A1. Now, एक स्पेशल केस करते हैं. स्पेशल केस का हेडिंग है शॉर्ट डाइपोल. शॉर्ट डाइपोल क्या होता है? ऐसा डाइपोल जिसका अपना साइज a या 2a बहुत बहुत छोटा है एज कंपेयर टू कहां से हम उसको देख रहे हैं, कहां से हम उसको ऑब्जर्व कर रहे हैं, x से. तो दिस डिस्टेंस पॉइंट p इज वेरी फार एज कंपेयर टू द साइज ऑफ द डाइपोल. So A is very small,
अगर ए छोटा है तो छोटू इंटू छोटू क्या होता है, पिच्चू, वेरी स्मॉल, हटा दो उसको. सो लेट अस टेक आउट निगलेक्ट ए स्क्वायर फ्रॉम द डिनोमिनेटर ऑफ इक्वेशन नंबर ए वन. सो व्हाट आर वी लेफ्ट, ये लेफ्ट विद इलेक्ट्रिक फील्ड ऑन द एक्सियल लाइन इज 1/4π0 2px अपॉन x स्क्वायर का स्क्वायर विल बी x रेज पावर 4. बच्चों याद रहे दैट हमने ए स्क्वायर को यहां पर निगलेक्ट किया है. सो वी आर लेफ्ट विद आफ्टर निगलेक्टिंग एक एक्स को एक्सपोज के साथ हम अगर कट करेंगे तो हमारे पास आएगा इलेक्ट्रिक फील्ड ऑन द एक्सियल लाइन इज 1/4π0 2p वेक्टर अपॉन x क्यूब. सो दिस इज द रिजल्ट दैट वी वर लुकिंग फॉर. डायरेक्शन हम ऑलरेडी बोल चुके हैं और यहाँ पे दिख भी रहा है हमको दैट e वेक्टर की डायरेक्शन और p वेक्टर की डायरेक्शन सेम है, राइट. सो दैट इज द एक्सप्रेशन फॉर इलेक्ट्रिक फील्ड ड्यू टू अ डाइपोल ऑन इट्स एक्सियल लाइन. लेट अस गो टू द नेक्स्ट डेरिवेशन एंड दैट इज द इलेक्ट्रिक फील्ड Alright, now we have come to the electric field on the equatorial line of a dipole. So we have in this diagram, there are two charges, minus q at A and plus q at B, separated by a distance of twice of A. Ye jo line hai, black poly line, this is called an equatorial line. We have some point P, which is at a distance x from the center O of the dipole on its equatorial line. We want to determine the resultant electric field at some point P due to a dipole. Now, let us see. ये जो plus charge है, जो B पर पड़ा है, इसकी वजह से electric field at point P क्या होगी? Radially outwards. क्या value होगी इसकी? 1/4π0 magnitude of this charge Q upon P B का square. And what about this negative charge at A? इसकी electric field का formula होगा 1/4π0 Q upon P A का square. Now अब आप देख सकते हैं PA और PB की लेंथ तो सेम है. OB हमारा A है, OP हमारा डिस्टेंस X है. सो हम क्या लिख सकते हैं, हमारा PA का स्क्वायर पाइथागोरस थ्योरम के अकॉर्डिंग व्हाट विल बी PB का स्क्वायर, दैट विल बी A स्क्वायर प्लस X स्क्वायर. व्हाट विल बी PA का स्क्वायर, A स्क्वायर प्लस X स्क्वायर. सो डिनोमिनेटर दोनों का सेम आ रहा है, दोनों का चार्ज का मैग्नीट्यूड भी सेम है. इसका मतलब द मैग्नीट्यूड ऑफ द ई पॉजिटिव चार्ज एंड द मैग्नीट्यूड ऑफ द ई नेगेटिव चार्ज इज सेम. लेट अस कॉल दैट एज ई. ये दोनों ई हैं, मैग्नीट्यूड में सेम है, डायरेक्शन ऑफ कोर्स सेम नहीं है. लेट अस सपोज दिस एंगल, एंगल पी बी ए पी थीटा है और एंगल पी ए बी बी थीटा है. तो अगर ये वाला एंगल थीटा है तो हम देख सकते हैं ये एंगल भी थीटा होगा, और सिमिलरली अगर ये एंगल थीटा है तो ये एंगल भी थीटा होगा. कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स ऑफ पैरेलल लाइंस, ये देखो ये लाइन पैरेलल. मैं बेसिकली करना क्या चाहता हूं, मैं ये ब्लू वेक्टर के दो रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स बनाना चाहता हूं. तो ब्लू वेक्टर के दो टुकड़े बनेंगे, एक ये पर्पल और एक ये पर्पल. थीटा के साथ वाली साइड क्या होती है, कॉस थीटा. तो इस ब्लू वेक्टर के दो टुकड़े हुए ई कॉस थीटा, ई साइन थीटा ऊपर की तरफ. इस तरह ये रेड वेक्टर के दो रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स बनेंगे. अगर ये थीटा है तो थीटा के साथ वाली साइड ई कॉस थीटा और ई साइन थीटा. आप डायग्राम में देख सकते हो बच्चों,
दैट ये जो ई तो दोनों का सेम है, थीटा भी सेम है, इसका मतलब ये ऊपर की तरफ लगने वाला ई साइन थीटा और नीचे की तरफ लगने वाला ई साइन थीटा दे विल कैंसल ईच अदर, वेयर एज ये जो ई कॉस थीटा के कॉम्पोनेंट्स हैं दे विल एड अप. सो द रिजल्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड ऑन द इक्वेटोरियल लाइन विल बिकम ट्वाइस ऑफ ई कॉस थीटा. ये बात सबको बड़े अच्छे से कॉम्पोनेंट्स पर कैसे बनाए और ये रिजल्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड टू ई कॉस थीटा क्या आ रही है, ये सबसे अच्छे सबको अच्छे से क्लियर होना चाहिए. नाउ अब हम ये यूज करेंगे, हमने कहा ये कैसे कैंसिल हुए, तो रिजल्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड हमारी कितनी आ गई इज टू ई कॉस थीटा. नाउ आपने तो डायग्राम अपनी कॉपी पे बनाया ही होगा, ट्राइंगल बी ओ पी को देख रहे हैं, ये रहा बी, ये रहा ओ, ये रहा पी. व्हाट इज कॉस थीटा? कॉस थीटा क्या होता है? बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, ए अपॉन दिस हाइपोटेन्यूज, राइट? तो हियर कॉस थीटा इज ए अपॉन अंडर रूट ऑफ ए स्क्वायर प्लस एक्स स्क्वायर. ई की वैल्यू हम ऑलरेडी कर चुके हैं आपके साथ. लेट अस सब्स्टिट्यूट इक्वेशन नंबर 2 एंड 5 इन इक्वेशन नंबर 4. तो हमारे पास मैग्नीट्यूड क्या आ रहा है इक्वेटोरियल लाइन का, 2 की जगह 2 लिख दिया, e की जगह हमने लिखा 1/4πε0 q अपॉन ए स्क्वायर प्लस एक्स स्क्वायर, एंड cos थीटा की जगह लिख दिया हमने a अपॉन अंडर रूट ऑफ ए स्क्वायर प्लस एक्स स्क्वायर. सो स्क्वायर रूट का मतलब क्या होता है? पावर 1/2, इसकी पावर क्या है? 1. सो मान लो कि नंबर है z रेस पावर 1 इंटू z रेस पावर 1/2, व्हेन बेसिस आर सेम पावर्स गेट एडेड, 1 + 1/2 इज 3/2. सो यहाँ पे हमने लिख दिया 1/4πε0, ये रहा q इंटू 2a अपॉन ए स्क्वायर प्लस एक्स स्क्वायर रेस द पावर ऑफ 3/2, ये मैग्नीट्यूड है. अब q इंटू 2a क्या होता है बच्चों? इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट, वेरी गुड. अब अगर मैं वेक्टर फॉर्म में लिखना चाहूँ इसको तो हम क्या लिखेंगे? इक्वेटोरियल इज 1/4πε0 माइनस पी वेक्टर अपॉन ए स्क्वायर प्लस एक्स स्क्वायर रेस द पावर ऑफ 3/2. ये माइनस पी क्यों लिखा? ये लॉजिक से लिखा हमने. देखो पी वेक्टर की डायरेक्शन ए से बी है, रिजल्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन जो है वो उसके ऑपोजिट डायरेक्शन में है. तो वेक्टर्स में अगर दो चीज़ें ऑपोजिट हो तो हम क्या करते हैं? नेगेटिव साइन तो डाल देते हैं. तो माइनस साइन शोज दैट द डायरेक्शन इज ऑपोजिट. सो दिस इज एन एक्सप्रेशन, इक्वेशन नंबर सी इज एन एक्सप्रेशन फॉर द इलेक्ट्रिक फील्ड ऑन द इक्वेटोरियल लाइन ड्यू टू अ डाइपोल. यहां से देखते हैं स्पेशल केस, शॉर्ट डाइपोल. डाइपोल बहुत छोटा है एज कंपेयर टू एक्स, तो ए इज मच मच लेस देन एक्स. तो ए स्क्वायर कैन बी निगलेक्टेड इन द डिनोमिनेटर, ए स्क्वायर को भूल जाओ तो एक्स स्क्वायर इज पावर ऑफ 3/2, बचेगा एक्स क्यूब. तो ये हमारा सिंप्लीफाइड एक्सप्रेशन आ गया. द इलेक्ट्रिक फील्ड ऑन द इक्वेटोरियल लाइन इज 1/4πε0 माइनस पी वेक्टर अपॉन एक्स क्यूब. इक्वेशन नंबर डी, द नेगेटिव साइन इंडिकेट्स दैट द डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड ऑन द इक्वेटोरियल लाइन इज ऑपोजिट टू दैट ऑफ इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट पी वेक्टर. राइट बच्चों, अब हमने सीखा क्या? हमने क्या सीखा? कई सारी बातें. पहली बात हमने सीखी वो है डायरेक्शन के बारे में, दैट इज इक्वेटोरियल लाइन में डायरेक्शन पी के ऑपोजिट होती है और एक्सियल लाइन में डायरेक्शन पी के अलोंग होती है. दूसरी बात हमने सीखी दैट डाइपोल के केस में जो इलेक्ट्रिक फील्ड होती है दैट्स इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू क्यूब ऑफ द डिस्टेंस, जबकि पॉइंट चार्ज में प्रीवियस डेरिवेशन पॉइंट चार्ज की जब की थी वो इलेक्ट्रिक फील्ड इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू एक्स स्क्वायर होती है. तीसरी बात दैट अब कंपेयर करो तो एक्सियल में तो 2p आया था, इक्वेटोरियल में तो सिर्फ p आ रहा है. इसका मतलब मैग्नीट्यूड ऑफ द इलेक्ट्रिक फील्ड ऑन द एक्सियल लाइन इज 2 times the magnitude of the electric field on the equatorial line. मतलब axial line उतना ही दूरी पर अगर देखा जाए तो axial line की जो electric field होती है वो 2 times stronger होती है as compared to the electric field on the
x equatorial line of the dipole, right? तो ये थोड़ा IIT के लिए, थोड़ा entrance के लिए point of view से, point charge में q by x square, dipole में 1 by x cube, मान लो quadrupole होता, ऐसा होता, quadrupole, तो बच्चों, जो symmetry के हिसाब से, the electric field due to a quadrupole will be proportional to 1 by x raised to the power of 4. This is a question that has once been asked in an IIT exam. तो pattern को देखना, symmetry को समझना, this is what is required from science students. So, friends, this is it for today. So, take care of your health, do your work regularly, and stay happy. Thank you very much.